तुम्हें पता है ये नामुमकिन है। जिस मकसद में तुम मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, उसका आखिर क्या फायदा? कितना घमंड है। क्या? शायद तुम ये काम कर सकते हो, है ना गोजो? जो काम तुम्हारे लिए मुमकिन है, तुम मुझे यकीन दिलाना चाहते हो कि वो काम मेरे सबसे ताकतवर हो क्योंकि तुम गोजो सातोरू हो, या तुम गोजो सातोरू हो इसलिए सबसे ताकतवर हो। तुम आखिर कहना क्या चाहते हो? अगर तुम्हारी जितनी ताकत मेरे अंदर होती ना, तो मैं अपने इस सपने को कब का हकीकत में बदल चुका होता। मुझे मकसद मिल चुका है, अब बस उसे हासिल करने के लिए मुझे जी जान लगानी है।